हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अपनों के साथ सेफ हों। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शिवानी का जहान। मैं होम रेमेडी मेड रेमेडी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ इम्यूनिटी बूस्टअप के लिए एक ड्रिंक शेयर करने जा रही हूँ। शायद उस ड्रिंक से आपको कोरोना काल पीरियड में इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। ये इम्यूनिटी ड्रिंक में जो भी इंग्रेडिएंट हैं, आपको जब कोई भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किचन के मसाले से ही ये इंग्रेडिएंट है, जो हमारी इम्यूनिटी ड्रिंक बनेगी उसी से ही बनेगी। मैं आपको अपनी वीडियोस शुरू करूं उससे पहले आप सब प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक भी दे दीजिएगा, ताकि मैं आगे अपनी वीडियोस कंटिन्यू बनाती रहूं। तो इसी के साथ में मैं आपको अपनी होममेड रेमेडी के इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। आपको उसके लिए तुलसी के पत्ते, अदरक, इलायची और गिलोय, गुड़ जिसके गुड़ का यूज़ करना है। इसमें चीनी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना। मेरे पास शक्कर है तो हम शक्कर प्रेफर करते हैं, तो मैं शक्कर ही डालूँगी। और हल्दी, चीनी, चाय पत्ती, सॉरी चीनी नहीं, नमक, और इधर दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च, अजवाइन, मुलैठी, सौंठ और गिलोय तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। इन सब चीज़ों का यूज़ करना है। आई होप आपने सभी इंग्रेडिएंट्स को ध्यान से देख लिया होगा, तब भी मैं आपको एक बार दोबारा बताती हूँ। गिलोय, अदरक, तुलसी के पत्ते, इलायची, हल्दी, नमक, चाय पत्ती, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग और शक्कर या गुड़, अजवाइन, सौंठ, मुलैठी, इन सब चीज़ों का यूज़ करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि हम ये ड्रिंक कैसे बनानी है। सबसे पहले हमें ये खड़े मसाले जो होते हैं हमारे, इनको हमें दरदरा पीसना है। इसको इस टाइप में पीसना है हमें, ऐसा दरदरा होना चाहिए ये। इसमें मैंने सारी चीज़ें, क्योंकि मैं पहले ही इसको पीस चुकी थी तो इसलिए मैं पूरे इंग्रेडिएंट दिखा नहीं पाई हूँ, लेकिन जो जो मैंने आपको बताए हैं वो सब इंग्रेडिएंट का ही ये मिक्सचर है। तो आपको सबसे पहले इसकी क्वांटिटी का भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि ये ऐसा तो है नहीं कि आप डेली डेली बनाओगे, डेली डेली पीसोगे इसको। आधा केजी, हाफ़ केजी, मतलब जैसा आपको हाफ़ केजी बनाना है मिक्सचर, तो इसकी सबकी इक्वल क्वांटिटी होगी। बस थोड़ी इसमें काली मिर्च और लौंग होती हैं, उनकी मात्रा बाकी से ज़्यादा होगी, और अजवाइन। इसकी क्वांटिटी बाकी के अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा रखनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं ड्रिंक बनाने की रेमेडी। आपको सबसे पहले एक फ्राई पैन लेना है, और हाँ, आपको जितने लोगों के लिए ये काढ़ा बनाना है उतने के हिसाब से ही आपको पानी रखना पड़ेगा। तो जैसे मैं अभी बना रही हूँ 2 जनों के लिए, तो मैं इसमें 2 गिलास पानी डालूँगी। फिर आपको इसमें अपना जो ये मिक्सचर है मसालों का, इसको 1 चम्मच, 1 टेबल स्पून यूज़ करना है। देखिए क्वांटिटी मैं आपको बता रही हूँ, साथ में इतना आपको इसको डालना है। और फिर इसमें तुलसी की लीव्स आ जाएंगी, तुलसी के पत्ते डाल देने हैं। गिलोय को मैं कट करके रख चुकी हूँ, इसको आपको ऐसे ही इसमें पानी में डालना है। और अकॉर्डिंग टू इतनी चाय पत्ती लेनी है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है,
और आधी चम्मच हल्दी डालनी है। अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप कितना मीठा लेना चाहेंगे उसके अकॉर्डिंग आप इसमें शक्कर या गुड़ ऐड कर सकते हैं। अब आपको इसको एक उबाल आने तक हाई फ्लेम पर उबालना है। जैसे एक उबाल आ जाएगा उसके बाद आपको इसे मीडियम करके छोड़ देना है। और जब ये हमने आपको याद होगा हमने इसमें 2 गिलास पानी लिया था, जब ये 1 गिलास पानी रह जाएगा तब उसके बाद आपकी ड्रिंक बनकर तैयार हो जाएगी। सॉरी, मैं इसमें एक इंग्रेडिएंट डालना भूल गई थी, तो वो मैं अब आपको डाल के बता देती हूँ। इसमें हमें अदरक कसकर अदरक को डालना है। लेकिन माने इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, आपको पीने में बिल्कुल भी बेकार नहीं लगेगा। जैसे कि मैंने बताया था कि एक उबाल आने पर इसकी फ्लेम को हमें कम कर देना है और जब तक ये 1 गिलास नहीं रह जाता तब तक इसको पकाना है। देखिए, मैंने आपको कहा था कि इसको तब तक पकाना है जब तक ये 2 गिलास था कि 1 गिलास ना रह जाए। अभी है हमारे इस काढ़े की क्वांटिटी 1 गिलास है। अब मैं आपको इसको बताऊंगी, यकीन माने आपको ये पीने में बिल्कुल भी कड़वा अजीब नहीं लगेगा। जैसे आप एक चाय शाम की चाय पीते हैं, आपको उसी तरीके से इसका भी चाय का टेस्ट। देखिए, तो अब मैं आपको इसको छान के बताती हूँ। ये ड्रिंक आपको कुछ इस तरीके की दिखेगी। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात, आज के टाइम पे कोरोना काल की वजह से लोगों ने मसालों का सेवन इतना ज़्यादा स्टार्ट कर दिया है कि उनको पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही है। तो जो ये काढ़ा है आप इसको डेली पी सकते हैं। लेकिन अब एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी आप काढ़ा किसी भी तरीके का काढ़ा पिएं तो आप उसको खाली पेट बिल्कुल ना पिएं। जैसे आपने कुछ ना कुछ खाया हुआ हो उसके बाद ही 1 घंटे बाद आप इसको ड्रिंक को ले सकते हैं। थैंक यू सो मच।